अस्सलाम वालेकुम। ये करोला 2013 मॉडल है। ये मिसिंग कर रही है, मिस फायर सिलेंडर कर रही है। 2 सिलेंडर इसके काम नहीं कर रहे और चेक लाइट नहीं आ रही। बहुत छोटा सा फॉल्ट है और ये कम लोगों को पता होता है ये फॉल्ट का। ये सब वायरें लगी हुई हैं। ये देखें, ये इंजेक्टर की ग्रिप उतारेंगे, ये काम नहीं कर रहा। इसको उतारेंगे, ये भी नहीं काम कर रहा। इसको उतारेंगे, ये काम कर रहा है। ये इसको उतारेंगे, बंद हो जाएगी क्योंकि ये 2 सिलेंडरों पे ही गाड़ी स्टार्ट है। गाड़ी ज़रा बंद करो। बंद करिए जल्दी। ग्रे कलर की ग्रिप है, इंजेक्टर की भी ग्रे कलर की। ये ब्लैक कलर की ग्रिप है, इंजेक्टर की भी ब्लैक कलर की। ये ग्रे है, इधर ग्रे है, ये ब्लैक है, ये ब्लैक है। ओके, ये टाइमिंग इसकी जो है ना मैच नहीं हो रही, इसलिए ये 2 सिलेंडर काम नहीं कर रहे। गाड़ी स्टार्ट करें। ये जी अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी सेट हो गई है, चारों सिलेंडर काम करना शुरू हो गए हैं। ये बिल्कुल छोटा सा फॉल्ट है, वैसे ये सब लोगों को ये पता नहीं होता फॉल्ट छोटा सा है, तो अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन हो गया। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।